हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब मेरे यूटीब चैनल पर आप सब का स्वागत है दोस्तों आशा करती हूँ आप सब अच्छे स्वस्पसंद होंगे और मस्त बिंदाश लाइफ जीर होंगे मैं भी अच्छी हूँ आप जहां जहां रहते हैं अपडेट कीजिएगा कि वहां का गर्मी या ठंडी बन रही है पाड़ों में तो मौसम ठोड़ा सा ठीक होने लगा बसंद के बाद बसंतरतु आ गई है लगभग तो इसलिए मौसम में एकदम चेंजिस भी आ गये हैं बहुत ज्यादा ठंड पाड़ों में हो रही है थोड़ा बहुत खुसक ठंड है सुबे आपके लिए शेर करेंगे उमीद करती हो आपको पसंद आएगा अगर चैनल पर नए बने हैं तो सस्क्राइब कीजिएगा और पुराने विवस मेरे सपूर कीजिएगा व्यूज लाइएगा चैनल में कमेंट करके बताएगा मेरी वइस आपको कैसी लगती है अच्छी लेते हैं उमीद करती हो आपको अच्छा लगेगा एक दिन वो भोला भंडारी बनके गोपी नारी विरज में आगए हैं विरज में आगए हैं पार्वती जी मना के हारी नामाने ति पुरारी विरज में आगए हैं पार्वती से बोले मैं भी चलूँगा तेरे संग में तेरे साथ में राधा संग शाम नाचे में भी नाचूँगा तेरे साथ में रास रचेगा ब्रज में भारी हमें दिखाओ प्यारी विरज में आगए हैं रास रचेगा ब्रज में भारी हमें दिखाओ प्यारी विरज में आगए हैं विरज में आगए हैं एक दिन वो भोला भंडारी बनके को पीनारी विरज में आगए हैं परवती जी मना के हारी ना माने ते पुरारी विरज में आगए हैं ए मेरे बोले बाबा कैसे ले जाओं तुम्हे रास में तुम्हे रास में शाम शिवा कोई वहां जाता नहीं है कभी साथ में हसी करेगी ब्रज की नारी मानो बात हमारी विरज में आगए हैं विरज में आगए हैं हसी करेगी ब्रज की नारी मानो बात हमारी विरज में आगए हैं एक दिन वो भोला भंडारी बन के गोपी नारी विरज में आगए हैं ऐसा बना दो मोहे कोई न जाने इस राज को इस राज को अपनी सहली सब को कहे ना तुम गिरी राज को बना के चुड़ा पहन के साड़ी चाल चलू मत वाली विरज में आगए हैं विरज में आगए हैं एक दिन वो भोला भंडारी बन के गोपी नारी विरज में आगए हैं विरज में आगए हैं आके चुड़ा पहन के साड़ी चाल चलू मत वाली विरज में आगए हैं पारवती जी मना के हारी ना माने के पुरारी विरज में आगए हैं वीरज में आगए हैं दोस्तों अच्छा लगता है भजन आपको मेरा तो बताईएगा कमेंड में कोशिस पूरी करती हूँ कि आपको पसना है और जैसे मेरी आवाज है इतना मेलोडियस है नहीं है मुझे मालूम नहीं है आप कमेंड करके बताईएगा आपको कैसी लगती है अच्छी लगती है तो और भी भजन पूस्ट किया करूंगे मुझे बहुत शौक है गाने तो मुझे हिंदी आते नहीं है शूरू से ही थोड़ा सा भजन गाने का सोक रहा है तो जहां भी भजन मंदली होती है जहां भी मां की चोकिया लगती है तो वहां मैं पहुंच जाती हूं गाने इतना सोक है मुझे चाहे शूर ताल आए नाए इसलिए आपके साथ भी शेयर कर रही हूं तो अगर पसनाते ह तो कमेन लाइक कीजिएगा चैनल पर नए बने हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा प्यार साथ बनाए रखेगा आज के लिए इतना ही अगले भज़न में मिलेंगे तब तक के लिए अपना ध्यान रखेगा बाई गाई टेक केर